Hi, hello, namaste friends. Welcome to Sharani Indo Greek Cooking. Today I am going to show you how to make crispy fish fry. आज हम मच्छी फ्राई करेंगे, बहुत ही टेस्टी डिफरेंट सा लगेगा। इसके लिए हमने लिया है 1 किलो मच्छी लिया है, 1 किलो फिश। इसमें आधा लेमन डालकर आधा घंटे के लिए इसको रेस्ट होने देते हैं। आधा लेमन डालना, आधा घंटे के लिए रखना है। उसके बाद इसको फ्राई करने के लिए मसाला 1 टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी, 1.5 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबलस्पून राइस फ्लेवर चावल का आटा, स्वाद अनुसार नमक। अगर आपको चाहिए थोड़ा से कलर पाउडर डाल सकते हैं, कलर पाउडर डाल दिया तो और अच्छा लगेगा। आइए हम कैसा इसको मिक्स करते हैं। अभी मिक्स करके जैसा आधा 1 घंटे तक रखेंगे तो और अच्छा लगेगा। कम से कम इसको आधा घंटा मिक्स कर कर रखना है। अभी मिक्स करते हैं। सबसे पहले हम सब मसाला एक साथ एक बर्तन में डालेंगे, क्योंकि मसाला मिक्स करना है ना। सारे एक साथ डाल दिया और इसमें नमक डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और थोड़ा से तेल डाल देते हैं। 1 टीस्पून तेल डाल दिया। अभी इसको मिक्स करके देखेंगे, अगर बराबर मिक्स हो गया ठीक है, नहीं तो थोड़ा से पानी डाल देंगे। हमने अच्छी तरह मसाला को मिक्स किया। 1 टीस्पून तेल, 2-3 टेबलस्पून पानी डाला है, क्यों बिना पानी के ड्राई लगेगा। पानी डालकर हमने मिक्स कर दिया है। अभी मच्छी डालकर मच्छी में इसको ऐड करेंगे, मसाला ऐड करेंगे। देखिए इस तरह ऐड करना और अंदर तक लगना भी चाहिए। देखिए हमने इस तरह फिश में, मच्छी में सारा मसाला अच्छी तरह अंदर तक मिक्स किया है। आप भी ऐसे मिक्स करके इसको आधा से 1 घंटा रख दो, रेस्ट होने दो। उसके बाद जब भी आप तैयार करनी शुरू करते हैं तो फ्राई करेंगे। अभी इसको 1 घंटे के लिए रखेंगे। ठंडा हो चुका है हमारा, जो हमने मिक्स कर रखा फिश रेडी हो गया है। अभी फ्राई करेंगे। देखिए हाँ, दोनों साइड एक जैसा है। अभी धीरे धीरे इसको तेल में डाल देंगे। अभी जब आप डालेंगे, फायर है ना, आग है ना, थोड़ा गैस को स्लो कर रखना है। इस तरह धीरे धीरे कुक करेंगे हमारा फिश को। और दूसरा भी रख देंगे। इसको धीरे धीरे कुक होने देते हैं। आधा कुक होने के बाद मैं दिखा दूंगी। जब आप कुक करेंगे ऐसे तेल लेके धीरे धीरे इसको ऊपर डाली जाना है, क्योंकि अच्छी तरह कुक हो जाए। इसको टर्न करेंगे, अभी पलट कर रखेंगे, फिर भी थोड़ा ऐसे डाली जाना है। अभी कुक होने देते हैं। अभी एक साइड डालकर 10 मिनट हुआ है। अभी इसको धीरे धीरे पलट कर रखेंगे। देखिए है ना, इसमें जब भी आप मच्छी डालेंगे तेल में, तब आप इसको स्लो फायर में रख देना, धीरे धीरे पलट कर रख देना। देखिए कुक होने देते हैं। रेडी हो गया है हमारा क्रिस्पी फिश मच्छी। देखिए काल कर दिखाती हूँ, है ना। एक किचन पेपर एक प्लेट में रखकर उसको ऊपर रखी जाएंगे, तो तेल ज़्यादा ना रहे उसमें। बहुत ही क्रिस्पी अच्छा बन गया है। इस तरह क्रिस्पी अच्छा भी बन गया है, देखिए है ना। बनाकर देखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। नेक्स्ट रेसिपी में हम आपको मिलेंगे, तब तक टेक केयर, बाय।